असलकुम नाजरीन, अज़ीज़ मियाँ कबाल रहा की कवाली में अल्फाज दिल एक मंदिर है आप मूरत हैं आप कितने खूबसूरत हैं आज की वीडियो हमारी इसी कवाली के बारे में है जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बाइस होगी नाजरन कराम अज़ीज़ मियाँ कवाल ने अपनी इस कवाली में इन अल्फाज में कहा है कि दिल में जो बस जाए दिल को जो पसंद आ जाए वो आपको दुनिया में सबसे ज़्यादा हसीन लगता है नाजरेन इकराम अज़ीज़ मियाँ कबाल अल्ला के सच्चे मोमिन आशिक थे अल्लाह और नबी की तरफ उनकी मोहब्बत एक पुख्ता पुराज़म अंदाज में बहुत दूर रस थी नाजरे कराम अज़ीज़ मियाँ कवाल की कवालियों में ज़्यादा तोरस गायकी पर दी जाती थी जिसका मकसद कवाली के बुनियादी नुक़े पर जोर देना था नाज्रिन कराम अज़ीज़ मियाँ कवाल को कवाली पढ़ने में ऐसी महारत हासिल थी जो साम को मदहोश कर देती थी उनकी बेशतर कवालियाँ दीनी रंग लिए हुए थीं और उन्होंने रोमानी रंग में भी कामयाबी हासिल की थी नाजरीन कराम आपको बताते चलें कि अज़ीज़ मियाँ कवाल ने दस साल की उम्र में लाहौर के उस्ताद अब्दुल वाहिद ख़ान की सरपरस्ती में हारमोनियम सीखना शुरू किया था और अज़ीज़ मियाँ कवाल ने लाहौर के दाता बख्श स्कूल में सोलह साल की तरबियत हासिल की थी अजीज़ मियाँ कवाल का, का शुमार गैर रवायती पाकिस्तानी कवालों में होता है अजीज़ मियाँ कवाल की आवाज़ तेज़ और ताकतवर थी और नाजरेन कराम आपको बताते चलें कि अज़ीज़ मियाँ वाहिद मुमताज़ कवाल थे जिन्होंने अपनी गज़लें लिखीं। हालांकि नाजरीन कराम दूसरे कवालों की तरह उन्होंने भी दूसरे शायरों के लिखे हुए गीत गाए अज़ीज़ मियाँ ने सबसे पहले निजी महफिलों में परफॉर्म करना शुरू किया और नाजरीन कराम आपको बताते चलें कि अज़ीज़ मियाँ कबाल रहमु आईस सौ छियासठ में इसका बाबाबा आगाज़ किया नाजरीन कराम सबसे पहले शाह आफ ान रजा शाह पहलवी के सामने परफॉर्म किया ईरान के शाह इनकी कारदगी से इस कदर मुतासर हुए कि इन्होंने अज़ीज़ मियाँ कवाल को सोने का तमगा दिया और इसी लम्हे से अजीज़ मियाँ कवाल ने मकबूलियत हासिल की और एल्बम रिलीज़ करने लगे अजीज़ मियाँ कवाल कवालियां गाने के अलावा गज़लें गाने के भी माहिर थे दिल एक मंदिर है आप मूरत हैं आप कितने खूबसूरत हैं इन अल्फाज से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अज़ीज़ मियाँ कवाल लोगों को किस कदर मुतासर करते थे इन शाजरे कराम जल्द एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगे अल्लाह नगेबान